क्या बोलছো दिल खुश लाउजे नी खुश लाउजे तो ভাল লাউजे बहुत लेटे लेटे घंटे 1.5 घंटा लगे आगे आगे पहुँचा बढ़िया चलो जो 2 घंटा लेट है 2 घंटा लेट है खाली पहुँचवार लगी यार हमको 3:30 का बढ़िया तो तो तुम्हें जदि सान अपखोल के आवार लगी चाहूच तो पहला बरगढ़ के आसबो बरगढ़ रु आसला परे भटली रोड 11 किलोमीटर जीवार पड़वा 11 किलोमीटर आगे गले सेनु पिपली पाली बोलिक गोटे कंचा रास्ता पड़सी पिपली पाली रु मिनिमम तुम्हें आसबो सरधापाली आसला परे सेनु गाड़ी आसिक स्टैंड करवार पड़ुचे और गाड़ी स्टैंड कला 30 टका लाख नौचन देखिकी हेन्ता हिसाब से आसबो और गाड़ी जदि स्टैंड में आलो सेने बोले मिनिमम तो हाफ किलोमीटर से कहन कि 1 किलोमीटर पाखापाखि चलाबार पड़बार हाँ लगुचे और खाबार पीबारटा बोले खाबार पीबारटा किसी नहीं मिलबार जदि मिलुचे तांकर मनमानी थी मिलुचे बोले जेन मिल हमको 40-50 टका मिलबार कथा ताके 80-90 टका बताऊन तो मिल जदि खाबार लगी चाहूच कि मिल जदि ऑर्डर करवा चाहूच तो इमाने इमाकर मनमानी हिसाब से पैसा नौचन जेनटा 40 टका मिल ताके 70-80 बताऊन आउ बिस्कुट जेनटा 5 टका इने 7 टका 8 टका लागे कर दउछन तो तांकर हिसाब रे सामान्य जनता रेट कहबे सेंता चलुचे कि तमे जदि आसुच अपखोल के तो संगे किसी भी नहीं आस जेनटा कि फलमूल हो किंबा आर काना बिल हो निजर हिसाब रे जेनटा हवा नहीं आस इनु किणबारटा बहुत तार तो रेट कहउछन फिर भी तुमर मर्जी जेंती सजबा हेंती आसबो बाकी आमे तो आसीगलु न सान अपखोल के पूरा वर्तमान जेनटा कि सान अपखोल रो साउंड आसला न हमकू तो आमे यार 100 मीटर बोधे थिबा तो गले हेनके आमे देखामु तार व्यू केनता अछि पिला माने जेनटा आछन केनता लागुजे भल लागुजे भले अपखोल एतकी परिश्रम करी चलबारटा भले बढ़िया लागुजे नै भल लागुजे और तो आकी अछि ताली देखु चलबा बोली कहउजन परिचार पर फिर बड़ अपखोल के जिमु बाकी दिल पूरा खुश लागुजे क्या बोलजो दिल खुश लागुजे नी पूरा खुश लागुजे तो खुश नडिया खाई करी बाबा माने पूरा फिट देखो यार देख धरी ना दुख तो मिलवा ना ठीक हो जे हमें सान अपखोल के पहुंचले हाय गाइस केनता लागुजे तुम्हें याद के जाऊ सान अपखोल के धूम मजा करमा मजलिस करमा खामा पीमा खामा खाना खाबू असलै ने व्यवस्था ही की सरकारी बा आरो दाली हटकी खाबू ना देखो सान अपखोल नजारा केनता अछि सान अपखोल हटकी मजा ना लागे तले बड़ा अपखोल के दिवाले कहूचे 4 किलोमीटर ये कहूचे 5 किलो तो आमे आजकल तो नहीं जानवर तली केते किलोमीटर पड़ जे किंतु आमे जासु गला पर जना पड़बा केते किलोमीटर पड़ जे केनता रास्ता पड़ जे अवस्था देखो कना हे जे देखि गिरे आबो जीवो काच कुचा मार देबो बोले असुविधा आबा एमाना देखो केंदी खाउचन
ये गुटे बड़ बुका ए गुटे जे खाली खावे हो जे देखुन यहाँ आम जाऊँ बड़ आपखोल निके जंगल रास्ता तो एंता ही इटा इटा जेन आम 4टा आसचु ये मस्त माटा खाली पैंट सार्ट होकर गुंदले होन एतकी बेलू काना पाउन जे के जाने आम जानी ना पारबा आउ इटा जेनटा तो परम निस्तिया केते बेले भी ऊपर के जिमा बोली नहीं कहता तो इटा सीनटा देखुन केता अच्छे पूरा मस्त ठीक अच्छे आसुन ऊपर के जिमा भरे गले अपन के जीवार लगी आम बर्तमान भारी गलु न तो बहुत दुख पड़ुचे रास्ता तो एंता है कि जनता कि नाई जीवार सरी है तो देखी चाहिए जीवार कथा बहुत खराब रास्ता बहुत